सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू वीडियो ऑफ मुस्तफ़ा गेमर यूट्यूब चैनल। आज का दोस्त मुस्तफ़ा लेकर जो है ऐसी फ्रेश वीडियो लेकर। मुझे पता है भाई थोड़ी लेट वीडियो तो आई है, लेकिन गाइस आज हम लोग खेलने वाले हैं न्यू मोड जिसका नाम है, एक मिनट गाइस, हाँ गाइस इसका नाम है रेड लाइट ग्रीन लाइट। सॉरी गाइस, मैं कुछ और ही करने गया था और कुछ और हो गया मेरे से, तो सॉरी गाइस। तो गाइस चलिए अभी मैं यहाँ पर रेड लाइट ग्रीन लाइट को स्टार्ट करता हूँ। गाइस मैं कुछ बोलूँगा नहीं, क्योंकि अगर बोलूँगा तो मैं गेम पे ध्यान नहीं दे पाऊँगा। तो गाइस सॉरी गाइस, तो मैं कुछ बोल नहीं पाऊँगा। अगर टाइटल पे मैं नो कमेंट्री लिख ही दूँगा, ठीक है गाइस। तो गाइस आप लोग इन्जॉय करिए मैच को एंड बताइएगा कि मैंने कैसा खेला। वैसे ये मोड में खेल चुका हूँ 1-2 बार। गाइस तो मैं यहाँ पर मर चुका हूँ। ओ गाइस मैं यहाँ पे मर चुका हूँ भाई। ओ भाई मैं पहुँच ही गया था भाई, लेकिन क्या कर सकते हैं। तो गाइस सबसे ऊंचे नंबर पे आए गाइस, कौन है भाई? ब्लैक आइज आया था कोई। ओ भाई साहब देखते हैं क्या होगा इस मैच में। एंड गाइस ये वीडियो बहुत ज़्यादा छोटी होने वाली, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं रखने वाला। एंड वैसे में मैं हार ही गया हूँ। तो गाइस यहाँ पर देखते हैं अभी क्या होगा मेरे साथ। मैं तो मर ही गया हूँ, तो मेरे साथ क्या होगा। तो गाइस यहाँ पर देख सकते कौन आया पहले नंबर पे। ओ भाई साहब ईमान किलर्स नहीं आए पहले नंबर पे। तो गाइस मैं टॉप 10 तक लेके गया हूँ। ओ भाई साहब एक बंदे ने लाइक भी दिया मेरे को। एंड गाइस चलिए देखते कि वो गाइस हम लोगों ने ये मोड कंप्लीट कर दिया है। गाइस इस वीडियो को भी मैं यहीं पर ही एंड करना पसंद ही करूँगा। चलिए गाइस, टाटा बाय बाय।